गज मैं छोटू बाइक पेंट खजूली से। है मेरे पास हीरो कंपनी का ग्लैमर, चाहे ग्लैमर एक्सटेक है या नॉर्मल ग्लैमर है। नॉर्मल ग्लैमर के अंदर हेलोजन हेडलैम्प देखने को मिलेगा, ग्लैमर एक्सटेक के अंदर एलईडी हेडलैम्प देखने को मिलेगा। बट नॉर्मल ग्लैमर में कुछ इस तरह से टाइमिंग चेन देखने को मिलेगा, ग्लैमर एक्सटेक में 3 लिंक वाला यहाँ पर टाइमिंग चेन देखने को मिलेगा। बट हीरो का ग्लैमर बाइक में मैं एक चीज देख रहा हूँ कि ज्यादातर 99% बाइक में 15 से 20,000 या 25,000 किलोमीटर चल गया तो इंजन से एक झरझर का साउंड आएगा, और वो साउंड आता है टाइमिंग चेन यानी कि कैम चेन का। और कैम चेन यहाँ पे देखिए अभी काफी ज्यादा ढीला है, आप लोग यहाँ पे गौर से देखिए। अभी एडजस्टर को हम लोग खोल के बाहर नहीं निकाले हैं और टाइमिंग चेन उतार दिया। देखिए अभी टाइमिंग चेन इतना टाइट होता है फिर भी टाइमिंग चेन से साउंड आते रहता है। अगर टाइमिंग चेन से साउंड आ रहा है एडजस्टर खोलिएगा तो देखिए एडजस्टर तो भाई बाहर है, एडजस्टर पूरा चिपक भी नहीं रहा है, फिर भी टाइमिंग चेन से साउंड कैसे आ सकता है भाई, सोचने वाली बात है। और यही टाइमिंग चेन अगर हम नया डाल देंगे तो टाइमिंग चेन का साउंड रिमूव हो जाता है। तो भाई हीरो कंपनी को मैं एक चीज बोलूंगा कि अगर टाइमिंग चेन के अंदर टेंशनर दिए हुए हैं और टाइमिंग चेन अभी देखिए इतना ज्यादा ढीला है, टाइमिंग चेन टाइट नहीं हो रहा है, कहीं ना कहीं इसका जो टाइमिंग पैड है देखिए इसके बाद यहाँ पे टच करते रहता है अंदर में ना, बॉडी से ये टाइमिंग पैड जो है लगा हुआ ये टच करते रहता है, जिसके वजह से टाइमिंग चेन बिल्कुल बुरी तरह से ढीला नहीं हो पाता है और न ही प्रॉपर अच्छा से टाइट हो पाता है। इसी की वजह से 20 से 25,000 किलोमीटर पे टाइमिंग चेन से साउंड आते रहता है। फिलहाल टाइमिंग चेन रिप्लेसमेंट के ऊपर हमने फुल वीडियो बना रखा है जो हमारे यूट्यूब चैनल बाइक पेंट खजूली पर अपलोड है। अब आप लोग एक चीज हमें कमेंट कीजिए कि आपके बाइक में कितना किलोमीटर पे टाइमिंग चेन में साउंड आया है हीरो ग्लैमर बाइक के अंदर। 50 से 60 बाइक में हीरो ग्लैमर में स्पेशली टाइमिंग चेन रिप्लेस कर दिया हूँ और सभी का साउंड रिमूव हो गया है। जबकि अगर यहाँ से एडजस्टर खोल जाए देखिएगा एडजस्टर भाई बाहर ही रह जाता है, तो ऐसा नहीं है। टाइमिंग चेन से अगर साउंड आ रहा है तो एडजस्टर से इसको कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको नया टाइमिंग चेन डालना है। अगर एडजस्टर खराब है तो एडजस्टर भी डालिए, अगर एडजस्टर सही है और टाइमिंग चेन फिर भी ढीला नहीं है और टाइमिंग चेन से साउंड आ रहा है तो उस टाइम आप टाइमिंग चेन डालिए, कैम चेन नया डालिए, टाइमिंग चेन का साउंड 100% रिमूव हो जाएगा। इसी तरह से और भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, पेज पर नया तो भाई को फॉलो कर लीजिए। वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ जरूर से शेयर कर दीजिएगा एंड मैकेनिक भाई को वीडियो जरूर से शेयर कीजिएगा। कंपनी को ये चीज सुधार करना चाहिए या नहीं, जो 20,000 25,000 पे टाइमिंग चेन खराब हो गया और अभी हमने ये ब्रांड न्यू टाइमिंग चेन सर्विस सेंटर से लेकर आए हैं। अब ये टाइमिंग चेन डालेंगे तो साउंड रिमूव हो जाएगा। ये अभी टाइमिंग चेन उतना चलेगा 15 से 20,000 किलोमीटर और फिर से साउंड आना स्टार्ट हो जाएगा। क्योंकि भाई एडजस्टर दिए हो आप लोग तो एडजस्टिंग पूरा खत्म होना चाहिए। एडजस्टर खोल ये जहाँ से एडजस्टिंग खोलने के बाद एडजस्टर इसके अंदर चिपक जाना चाहिए, उसके बाद समझेंगे भाई टाइमिंग चेन ढीला है। नहीं तो ऐसे ना मैकेनिक के अंदर कंफ्यूजन पैदा होगी, भाई एडजस्टिंग अभी लास्ट भी नहीं किया है और टाइमिंग चेन से साउंड भी आ रहा है। कंपनी फिटेड प्रॉब्लम कि भाई इंजीनियर किस तरह से बाइक को डिजाइन करते हैं कि टाइमिंग चेन के अंदर प्रॉब्लम नहीं रहता है, टाइमिंग चेन प्रॉपर ढीला भी नहीं होता और टाइमिंग चेन से साउंड आ जाता है। तो भाई कंपनी को ये चीज पे थोड़ा ध्यान देकर काम करना चाहिए इंजीनियर लोगों को कि भाई ऐसा सेटिंग क्यों करता है, इससे खामोखा कस्टमर को परेशानी हो जाता है।